देखने में फोटो में क्या होगा भैया जी, थोड़ा सा आगे ले लेना। नहीं, यहाँ से दे दे, पीछे से दिखाई दे रहा है, पीछे से खींच। क्यूट ना? ओ क्या धूल उड़ाई है सही में। मम्मी दिख तो सब रहे हैं। तो फिर ले ले, जो दिख रहे हैं, जितने दिख रहे हैं उतना तो ले। तो मेरे को देना तो चीजें। नहीं, मैं मालूम है क्या कह रहा हूँ, थोड़ा इस एंगल की ना, इधर थोड़ी झाड़ियाँ हैं, बुशेज है, थोड़ा आगे जाके ना। जा रहे अब तो नहीं भैया, अभी ना सब लोग को शांत कर देते हैं, अब ले लो आप आगे। आवाज नहीं करना भाई। भैया सब शांत हो गए अभी से। हाँ भैया चुप हो जाओ, तब वो तब लेगा आगे।